मेरे दोस्तों, अगर आपकी बाइक का साइलेंसर जो है कुछ इस तरह से आवाज़ करता है, पहले आप आवाज़ सुने साइलेंसर की। ये आवाज़ देख रहे हैं आप, कुछ करेंगे? ये बफल की आवाज़ है, खड़ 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 की आवाज़ आ रही है। साइलेंसर के इस शोर को बंद करने के साथ-साथ मैं आपको 2 ज़रूरी चीज़ें और बताऊँगा, वो ये है, पहली ये कि साइलेंसर को अंदर से कैसे साफ़ करना है, यानी कि उसका कार्बन वगैरह कैसे साफ़ करना है, वो बताऊँगा। दूसरी चीज़ आपको ये भी बताऊँगा कि यार जो इसका साउंड है, साइलेंसर का साउंड को कैसे बेहतर करना है कि बाइक खुल के चले, ठीक है? घुटी-घुटी ना चले। तो वीडियो शुरू करते हैं बगैर वक़्त वेस्ट किए। तो सबसे पहले हम जो है साइलेंसर को खोलेंगे। साइलेंसर को खोलने के लिए हमें 10 की चाबी चाहिए। हेड वाली साइड पे जो कैप वाले नट लगे हुए हैं, उसको खोलेंगे 10 की चाबी के साथ। फिर हम एक्सल वाला नट खोलेंगे 17 नंबर का, हमने खोलना है कुछ इस तरह से। खोलने के बाद हमने साइलेंसर को बाहर निकालना है। आप देख सकते हैं बाहर आ गया है। अब आपको दोबारा से एक दफ़ा शोर जो है साइलेंसर का वो चेक करवाता हूँ। आवाज़ आनी चाहिए। असल में ये जो आपको शोर सुनाई दे रहा है, ये साइलेंसर के बफल का शोर है। तो इसको कैसे ख़त्म करना है, उसके लिए आपको वेल्डिंग वाले के पास जाना पड़ेगा। मैं चला गया हूँ वेल्डिंग वाले के पास। उसके पास जाने के बाद मैंने एक साइलेंसर की काली पतरी है, इसके नीचे वाली साइड से कट लगवाना है। साइलेंसर को खोलना है अंदर वाली साइड से, ताकि इसका बफल जो है, मैं आपको बताता हूँ सारा कुछ। ये कट आप देख रहे हैं, यहाँ से ही लगवाना है। अगर आप यहाँ से कट नहीं लगवाएँगे तो क्या होगा कि आप दूसरी साइड से लगवाएँगे तो नज़र आएगा कट लगा हुआ है, यानी कि रिपेयर होने का पता चल जाएगा। मैं ऐसी साइड से रिपेयर करवा रहा हूँ कि पता नहीं चलेगा यार रिपेयर हुआ है या नहीं हुआ। तो साइलेंसर को कट लग चुका है, आप देखें अंदर बफल आपको काले कलर की नज़र आ रही होगी। इस बफल को हमने वेल्डिंग नहीं करवाना। अक्सर लोग वेल्डिंग करवा लेते हैं, फिर क्या होता है 1 महीने बाद फिर ये वाइब्रेट करना शुरू कर देता है, फिर उसी तरह आवाज़ आना शुरू हो जाती है। तो सही हल क्या है कि इस बफल को बाहर निकाल देना है। इससे कोई साउंड नहीं खराब होगा, इससे बाइक आपकी मज़ीद खुल के चलेगी। अब इसका कार्बन कैसे साफ करना है वो भी आपको बता देता हूँ। ये बफल हमने बाहर निकाल दी मेरे दोस्तों, निकाल दी। अब कार्बन देखें हमने क्या करना है, हिलाकर आप देख सकते हैं, आप हिलाकर इसको अच्छी तरह काला-काला कार्बन ये देखिए बाहर आ रहा है। और वैसे भी जब साइलेंसर के अंदर हीट लगती है तो कार्बन जो है बड़ी अच्छे तरीके से उतरता है और वो सारा बाहर आ जाता है जब उसको हम हिलाते हैं अच्छी तरह। आप देखते हैं सारा बाहर आ चुका है। अब हमने क्या करना है, अब इसको वैसे ही बंद कर देना है जैसे हमने खोला था, ठीक है? एक बहुत ज़रूरी बात, आपने साइलेंसर लगाने से पहले जो है पुरानी वाशल को निकाल लेना है और नई वाशल रख के नई वाशल आपने लगानी, ठीक है? नई वाशल लगाने के बाद आगे से भी साइलेंसर को टाइट कर देना है, बराबर की साइड डाल के, और पीछे से भी बराबर की साइड डाल के आपने अब टाइट हम कर पहले देना ये है। चेक करते हैं कि साइलेंसर में से किसी किस्म का शोर तो नहीं आ रहा, पहले आप आपको चेक करवाते हैं, फिर आपको इसका साउंड भी चेक करवाते हैं। ये देखिए आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो गई है। अब स्टार्ट करके मोबाइल पकड़ी मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, तेज़ नहीं। तो इस तरह के मज़ीद वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। तो खुदा हाफ़िज़ मेरे दोस्तों।